किसी ने बड़े कमाल की लाइन लिखी है कि देर रात तक जगने वालों को अक्सर नींद नहीं आती। कि देर रात तक जगने वालों को अक्सर नींद नहीं आती। जिनको पढ़ना नहीं होता, मैंने अक्सर उन लोगों को पढ़ाई करने के लिए बहाने बनाते देखा है। जो बहाने बनाते हैं वो ज़िंदगी में कभी पढ़ना नहीं चाहते, और जिनको सच में पढ़ना होता है वो कभी बहाने नहीं बनाते। कि जिनकी आंखों में सपने हैं उनके दिल में हमेशा उम्मीद होती है, और जिनके दिल में उम्मीद होती है वो कभी भी अपने वक्त को बर्बाद नहीं करते।